गाइस गोंडा नदी का ऐसा नजारा शायद ही पहले आपने कभी देखा होगा गाइस। तो अभी मैं आया हूँ गोंडा नदी और गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो कितना भयंकर लेवल का लाइक पानी जा रहा है। इससे पहले शायद आपने फूल से दरगाह की जो वीडियो देखी होगी तो वहाँ पे जो पानी होता है ना वो गाइस यहीं पे जाता है। वो सामने जितने भी घर दिख रहे हैं जो भी वहाँ पे एक छोटा सा पुल हुआ करता था वहाँ से सीधे थे वहाँ जाया करता था, लेकिन वो भी पूरा गाइस डूब चुका है। इतना भयंकर लेवल का लाइक यहाँ पे पानी आया है। और गाइस आपको सबसे बड़ी बात बताओ, हमारे लिए देखो वो जीबी के जो वर्क काम करते हैं इतने भयंकर पानी के अंदर से वहाँ कब्रिस्तान के पीछे से देखो कितना कम्प्लीटली अपना वर्क कर रहे हैं। क्या बात है।